अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम जब भी कभी होंडा CD70 के हेड का काम कर रहे होते हैं, इंजन का काम कर रहे होते हैं, तो उसमें से अक्सर ये होता है कि सारा काम किया है लेकिन फिर भी आवाज़ उसकी ठीक नहीं हो रही है। उसमें से मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें आ रही हैं। कोई दोस्त हमें बता रहा होता है कि टिक टिक की आवाज़ आ रही है, कोई कहता है कि किसी किस्म की टैपट की आवाज़ आ रही है। तो इस तरह की आवाज़ों को ख़त्म करने के लिए हमने क्या करना है कि बाइक को अच्छे तरीके से जब हमने काम करना है तो उसको अच्छी तरीके से चेक कर लेना है कि उसमें क्या क्या चीज़ें ख़राब हैं। तो हमारे पास यहाँ पे बाइक है, होंडा की CD70 है, 2005 मॉडल है। तो इसका हमने काम किया है, तो इसमें कुछ फ़ाल्ट है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम आपको बताने वाले हैं, जिनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको उसकी साउंड का जो है ना वो क्लेम नहीं आएगा, साउंड का आपको मसला नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमने जब हमने इस बाइक को खोला है तो हमने इसके अंदर देखा है कि इसके वाल जो हैं वो कटे हुए हैं, वाल की सीटें भी ख़राब हैं, वाल लूज़ थे। तो हमने इसमें वाल नए डाल दिए हैं, मतलब इसकी गाइडों में ओवरसाइज़ के वाल डाल के हमने इसको फ़िट कर दिया है। एक तो ये मसला है, इनकी वजह से भी आवाज़ हमारी बाइक की ख़राब हो जाती है। दूसरी वजह ये होती है कि अगर टिक टिक की साउंड आ रही है तो ये पिस्टन जो है यहाँ से सीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से सीज़ होने की वजह से ये लूज़ हो जाता है बोर के अंदर और बाइक धुआं भी मारने लग जाती है और टिक टिक की साउंड आती है, इंजन जो है वो आवाज़ ख़राब निकालता है। बाज़ औक़ात तो इस तरह लगता है कि जिस तरह हमारे बाइक के कनेक्टिंग राड ख़राब हो गया है, उस तरह की ये आवाज़ निकालता है। तो हमने इसके पिस्टन भी जो है ये चेंज कर दिया। तो ये दोनों चीज़ें चेंज करने के साथ साथ हमने चेक किया है कि इसकी केम शाफ्ट जो है ये ख़राब है। केम शाफ्ट जो है यहाँ से इसके लोब जो हैं ये ख़राब हो चुके हैं और सबसे बड़ी जो इसमें मसला है वो ये है कि ये हेड के अंदर काफ़ी इसके अंदर लूजिंग है। तो ये हमने चेक करना होता है कि इसकी जो लूजिंग है, ये लूजिंग जो है टैपट की आवाज़ पैदा करेगी या इंजन का साउंड ख़राब करेगी। तो इस चीज़ को हमने गौर से देख लेना है। अगर ये ख़राब है, कटे हुए हैं, तो इसे भी हमने चेंज कर देना है। इसके साथ साथ ये फॉलोवर हैं, रॉकर हैं इसके, ये जो है कटे हुए यहाँ से। तो इनके कटने की वजह से जब केम भी ज़ाहिर है यहाँ से ख़राब है तो ये फॉलोवर भी इसके ख़राब होंगे। तो इनके ख़राब होने की वजह से हमारी बाइक की साउंड जो है ख़राब हो जाएगी। तो हमने ये फॉलोवर जो है इसके जो है लाजमी तब्दील कर देने हैं, केम शाफ्ट भी तब्दील कर देनी है ताकि इसके अंदर जो है कोई लूजिंग जो है केम की हेड के अंदर नहीं रहेगी। तो इंशाल्लाह हमारी बाइक के टैपर सही एडजस्ट हो जाएंगे और साउंड हमारी बाइक की ठीक हो जाएगी। तो पिस्टन तो हमने ऑलरेडी इसके अंदर जो है बोर करवा के नया डाल दिया है। तो पिस्टन रिंग तो नए डालने के बाद इसका जो है ना धुएँ का मसला भी हल हो जाएगा और साउंड भी ठीक हो जाएगी। तो अभी हमने इसकी केम शाफ्ट और इसके फॉलोवर नए डालने हैं। तो केम शाफ्ट और फॉलोवर हमने ये लिए हैं क्राउन के यहाँ पे। तो क्राउन के बड़े सस्ते और मयारी होते हैं, हर जगह से आपको बआसानी मिल जाते हैं। ये हमने फॉलोवर डालने हैं, बड़ी अच्छी क्वालिटी में, बड़ी अच्छी फिनिशिंग में मिल जाते हैं ये हमें। तो एक तो ये है। दूसरा इसका केम शाफ्ट हमने इसमें डालनी है। तो केम शाफ्ट भी हमने क्राउन की ले ली है। तो इसमें भाई ये है कि ये ओल्ड मॉडल की बाइक है, CD70 2005 मॉडल है जैसे मैंने आपको बताया है। तो ये केम जो है इसमें बुश नहीं लगे हुए हेड के अंदर। तो ये केम जो है हमारी ओरिजिनल साइज़ की है। तो इसमें ये बिल्कुल बगैर बुश लगवाए बिल्कुल ठीक फिट आ जाएगी। ये देखें, बिल्कुल भी लूजिंग नहीं है, बेहतरीन फिटिंग है इसकी। तो इससे साउंड हमारी बाइक की बिल्कुल बेहतरीन बन जाएगी, साउंड में कोई मसला आने वाला नहीं है। तो केम शाफ्ट इसकी लग चुकी है, ये हमने लगा दी है इसमें। तो ये हम ज़रा थोड़ा सामान साइड में करके तो इसके फॉलोवर भी जो है फिटिंग कर देंगे। तो इसमें छोटे बड़े का या इन और आउट का कोई मसला नहीं है, ये जिस तरह मर्ज़ी आप लगा सकते हैं। ये देखें, ये बिल्कुल सेम फिटिंग होती है दोनों की। ये बिल्कुल इसी तरीके से आप लगा देंगे, चाहे जिस मर्ज़ी साइड पे लगा दें, कोई इसमें दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। इसके साथ हमने ये इसकी पिनें चेक कर लेनी है। अगर पिनें कटी हुई हैं, यहाँ से इसके साइज़ कट गए हैं, तो ये पिन भी चेंज कर देनी। ये कोई ज़्यादा महंगी आइटम नहीं होती है, लेकिन इनसे हमारी जो है ना बाइक की साउंड में बड़ा फ़र्क आ जाता है। तो इस तरीके से ये चूड़ी वाली साइड हमने बाहर रखनी है और ये फिटिंग कर देनी है इसमें। देखें, बिल्कुल आसानी से फिट हो जाती है। जिस साइड पे चूड़ी हो वो चूड़ी में बोल्ट लगा लें, चाहे ध्यान कर लें कि ये चूड़ी वाली साइड हमने बाहर की तरफ रखनी है, क्योंकि जब भी बाइक दोबारा खुलेगी तो ये चूड़ी वाली साइड जो है इसकी बाहर आएगी। तो आसानी से कोई बोल्ट वगैरह लगा के तो ये ठीक हो जाएगी, यानी आसानी से ये निकल आएगी, डिसअसेंबल हो जाएगी। यानी ये देख,
अभी इनकी टैपट की जो है वो एडजस्टमेंट करनी है। टैपट की सही एडजस्टमेंट हो जाएगी तो एडजस्टमेंट करने के बाद ये जो साउंड है हमारी बाइक की ये बेहतरीन बन जाएगी और इसमें से आवाज़ का मसला नहीं आएगा बिल्कुल भी। तो आप जो है इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है कि जब भी बाइक के इंजन का काम करना है, इसमें से साउंड का, इसमें फ़िटिंग का ये बड़ा अहम किरदार होता है बाइक का। तो ये चीज़ें जो है ख़ास तौर पे ख्याल रखना है। तो इनकी जो सेटिंग है वो हम बाइक की फ़िटिंग में हेड फिट करके तो फिर इनकी सेटिंग कर लेंगे, क्योंकि जब इस पर टाइमिंग चेन गरारी हम लगाते हैं, इसकी जब हम गरारी लगाते हैं तो गरारी जब टाइमिंग चेन इसके ऊपर चढ़ेगा तो फिर ये थोड़ी सी खींचता है पीछे की तरफ, तो उससे भी थोड़ा बहुत फ़र्क आ जाता है। तो बाहर जो है ये टैपट एडजस्ट सही तरह फाइनल नहीं हो सकते, इन्हें हम अंदर जाके करेंगे। तो इसके साथ साथ ये भी आप चेक कर लेंगे कि इसकी केम की जो स्प्रॉकेट है ये भी ठीक होनी चाहिए और टाइमिंग चेन और कनेक्टिंग राड भी ठीक हो, वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि वो जो है इसके ठीक हैं या उनमें भी अगर कोई मसला होगा तो उसका भी मसला जो है हमने हल करना है साथ में। तो बाइक के पास चलते हैं, ये सामान ले चलते हैं हमने बाइक के पास, तो वहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि उसमें कोई मसला तो नहीं। तो भाई यहाँ पे हमने इसकी कनेक्टिंग राड लाजमी चेक करनी है कि कनेक्टिंग राड जो है हमारी इसके अंदर ऊपर नीचे की प्ले नहीं होनी चाहिए। अगर साइड प्ले थोड़ी बहुत हो तो उसका कोई मसला नहीं है, साइड प्ले का कोई इतना ख़तरा नहीं होता है। जो ऊपर नीचे की प्ले है उसकी वजह से हमारी जो बाइक है वो साउंड ख़राब करेगी। कनेक्टिंग राड जो है वो आवाज़ करता रहेगा, जब इसके ऊपर पिस्टन और वाल का प्रेशर बढ़ेगा तो कनेक्टिंग राड के ऊपर ज़्यादा दबाव आ जाएगा, जिसकी वजह से आवाज़ जो है वो ख़राब हो जाएगी। और इसके साथ ये टाइमिंग चेन भी चेक कर लेनी है। टाइमिंग चेन जो है इसमें नया डलवाया हुआ है इन्होंने, तो हम ये टाइमिंग चेन चेंज करने वाले नहीं हैं, ये ठीक है इसका। और इसके साथ साथ यहाँ पे ऑयल पंप की स्प्रॉकेट चेक कर लें, अगर इसके धंधे ख़राब हैं तो इनकी वजह से भी टाइमिंग चेन शोर करेगी और हमारी मोटरसाइकिल जो है वो आवाज़ ख़राब कर देगी। तो ये इनके रोलर गोट वगैरह चेक कर लें। तो यहाँ पे हमने जो इसके रोलर गोट देखा है वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ जो निकाला है इसमें से। लेकिन इसकी ये जो गोट है, टाइमिंग गोट जो है ये टूटा हुआ है, तो इसकी वजह से भी आवाज़ पैदा होती है ना, आवाज़ ख़राब हो जाती है, तो ये हमने चेंज कर देनी है। कनेक्टिंग राड वगैरह इसका ठीक है, तो बाकी हमने फ़िटिंग करके इसकी तो इसकी आपको साउंड चेक करवा देंगे। स्टार्ट का तो फाइनली भाई हमारी बाइक जो है स्टार्ट हो चुकी है। इंजन की साउंड बिल्कुल बेहतरीन इसकी बन गई है। स्लो एडजस्ट करें ज़रा, स्लो थोड़ा कम कर दें। हाँ ठीक है, तो यहाँ पे कंप्लीट है और इसकी थोड़ी बहुत रनिंग का मशवरा देंगे हम बाइक को, थोड़ा सा इसको आराम से चला लेंगे। तो उसके बाद इसके टैपट एक दफ़ा और 400-500 किलोमीटर चलाने के बाद एडजस्ट कर लेंगे। इंशाल्लाह बाइक यहाँ आपकी बिल्कुल फिट हो चुकी है। दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।